ਯਾਰ ਆਪ ਇਗਨੋਰ ਹੋਣੇ ਦਾਈ ਤਰਫ ਬੈਠ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਇਗਨੋਰ ਹੋਣੇ ਯਾਰ ਸਰ ਤੁਹਾਡਾ ਉਧਰਲਾ ਪਾਸਾ ਭਾਰਾ ਨਹੀਂ ਭਾਰਾ ਤਾਂ ਸੱਜਾ ਵੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਇਹ ਉਸਮਾਨ ਵੀ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਜੀ ਸਰ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਕੀ ਇਹ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਨਹੀਂ ਰਿਬਸ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇਹ ਉਹ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਕਿਧਰ ਗਿਆ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਭਾਗ ਗਿਆ ਭਾਗ ਗਿਆ ਕਾਲਾ ਰਹੂ ਔਰ ਸਫੈਦ ਰਹੂ ਮੇਂ ਫਰਕ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਸਰ ਜੀ ਰੰਗ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਬਾਤ ਵਕੀ ਗੱਲ ਹਾਂ ਜੀ ਸਿਰਫ ਰੰਗ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ ਕਾਂਡਾ ਖਤਮ ਕਰਨੇ ਕਿ ਨਾ ਆਪਨੇ ਕੇਲਾ ਖਾ ਲੈਣਾ ਪਰਦੇ ਸਹੀ ਸਹੀ ਮਜ਼ਾਕ ਸਹੀ ਸਹੀ ਮਜ਼ਾਕ ਹੋ ਗਿਆ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਕਾਂਟਾ ਗਲੇ ਮੇਂ ਫਸ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉੱਪਰ ਸੇ ਕੇਲਾ ਖਾਏਗੇ ਤਾਂ ਕਾਂਟੇ ਮੱਛਲੀ ਕਾ ਜੋ ਕਾਂਟਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਕੇਲੇ ਮੇਂ ਬੁਰ ਜਾਤਾ ਹੈ ਲਓ ਜੀ ਕੇਲਾ ਮੰਗਾ ਲਓ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਡਾ ਕੰਡਾ ਅੰਦਰ ਚਲਾ ਗਿਆ ਵੀਡੀਓ ਇਹ ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰੇਂਗੇ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਕੇ ਅੰਦਰ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲੀਏ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲੋ ਤਬ ਤੱਕ ਕੇ ਲੀਏ خواتون و حضرات لاہور میں سردی کی آمد کا وقت ہوا چاہتا ہے اور اس موسم میں لاہوری سب سے پہلے ڈھونڈتے ہیں ایسی جگہ جہاں پہ ان کو گرم گرم کھانے ملے اسی چکر میں میں زین کے کہنے پہ پہنچ گیا دا لیمب ہاؤس اور یہاں ہم ٹرائی کریں گے مٹن اور بیف ہریسا فرائیڈ اور گرل فش اور ساتھ میں اوتھینٹک کراچی اسٹائل والا باربیکیو جس میں آپ کو ملے گی بیف بہاری بوٹی چکن کباب ملائی بوٹی اور یہ سب کچھ کھائیں گے ہم اپنے دو دوستوں کے ساتھ جو یوٹیوب پہ موجود ہیں مزیدار یار کے نام سے ان کا تعارف بھی کرواتے ہیں اور ویڈیو کو سٹارٹ بھی کرتے ہیں اچھا یار آج ہم آئے ہیں لیمب ہاؤس پہ ایک دفعہ پھر سے ویسے مجھے جو ہے نا ان کا شنواری کڑھائی ان کی بہت کمال کی لگتی ہے اور ان کی جو ریبز ہے نا وہ بہت اعلیٰ ہے لیکن آج ہم یہاں پہ نا کچھ ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کریں گے اور ساتھ میرے ساتھ ایک مہمان بھی ہیں ان سے بھی آپ کا تعارف کراؤں گا ان شاء اللہ لیکن ابھی یہ کہ ہم ان کے پاس ان کا باربیکیو کی رینج ان کی بہت کمال کی ہے اور کراچی اسٹائل کا باربیکیو آپ کو یہاں پہ مل سکتا ہے پلس ان کے پاس ایک ہریسا ملتا ہے چونکہ سردی آ گئی ہے ابھی دوپہر کا ٹائم ہے اس لیے میں نے جیکٹ وکٹ نہیں پہنی ہوئی رات کو مجھے بھی ٹھنڈ لگتی ہے ویسے تو سردیوں کی جو آئٹمز ہوتے ہیں اس میں مچھلی آتی ہے اس میں ہریسا آتا ہے وہ ساری چیزیں آپ کو یہاں پہ ملیں گی پلس یہاں پہ آپ کو پلاؤ بھی مل سکتا ہے بیف پلاؤ جو جو بھی ہے ان کے پاس کافی انہوں نے چیزیں نئی اسٹارٹ کی ہیں زین نے ایک دفعہ پھر سے مجھے ریکمینڈ کیا کہ بھائی جا کے ان کا باربیکیو ٹرائی کرو ان کے پاس ہریسا بہت کمال کا ہے تو زین کے کہنے پہ میں یہاں پہ آیا ہوں وہ الگ بات ہے کہ میں آپ کو وہ دکھاؤں گا نہیں زین آج کیسا لگ رہا چٹے کپڑے پا کے پھرتا پیا ابھی جو ہے نا ایک تو یہ کہ ان کے پاس چلتے ہیں لیمب ہاؤس پہ چلتے ہیں ان کے پاس جو جو چیزیں ڈفرنٹ ہوئی ہیں جو جو چیزیں انہوں نے ایڈ کی ہیں وہ بھی دکھائیں گے ساتھ آپ کو میں کسی سے ملوانا چاہ رہا ہوں وہ ہیں جی ہمارے پاس یار ایک ہے عمر چودھری اور آپ کا نام کیا سلمان چودھری یہ دونوں بھائی ہیں ماشاء اللہ ان کو آپ نے ویسے ہی دیکھا ہوگا اور ڈفرینٹ چینلس کے اوپر ان کا چینل ہے مزیدار یار کے نام سے یار آپ نے چینل کیا سوچ کے نام رکھا تھا فوڈ کے ریلیٹڈ ہے یہ ہمارا چینل یار کون ہے آپ کو پتا ہے فوڈ کو کھا کے پھر مزیدار یار منہ سے نکل دو یار ہیں مزیدار یار دونوں یار ہیں آپس میں مزیدار ہمارا فوڈ ہوتا ہے اچھا اور ساتھ آپ سیلیبریٹی ہیں ہمارے ساتھ صحیح ہو گیا چلیں بہت شکریہ یار ابھی جو ہے نا آپ ان کا چینل سبسکرائب کر لیں چینل کے اوپر بہت اچھا کام کر رہے ہیں بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں کام کر رہے ہیں اس میں مارکیٹ میں بہت زیادہ لوگ ہیں لیکن اچھا وہ یار میرا نہیں دبا دے یار وہ میرا بھی نہیں کہیں گے تو ہمارا دبا دیں گے یار چلو ان کا دبا دینا میرا چاہے نہ دباؤ ان کا چینل کو سبسکرائب کر لو بیل کے آئیکن پہ کلک کر دینا ان کے اور اگر آپ کا دل کرے تو پھر میرے بھی کر دینا اچھا یار لوکیشن ویسے آپ کو آلریڈی پتا ہوگا یہ جو روڈ آ رہا ہے آ رہا ہے کھوکھر چوک والی سائڈ سے اور یہ جا رہا ہے سیدھا نہر پہ ٹھیک ہے اگر آپ نہر سے آتے ہیں تو ڈاکٹر ہاسپٹل والا کٹ آپ نے اندر لینا ہے اور آپ وہاں سے آپ آئیں گے جیون مارکیٹ کی طرف جیون مارکیٹ کے اندر آپ آ کے جا کے یو ٹرن لیں گے جہاں پہ آگے چیزیس وغیرہ ہے جہاں پہ کھوکھر چوک سے وہاں سے یو ٹرن لیں گے ادھر کو آئیں گے آپ کے لیفٹ سائڈ پہ آئے گا دا لیمب ہاؤس یہ جو ہے نا ان کے پاس باربیکیو بھی چل رہا ہے یہاں پہ اور یہ ہے جی ملائی بوٹی اور یہ ہے بیف بہاری اور یہاں پہ ہمارے پاس یہ ربز لگی ہوئی ہیں مطلب کہ گرل کے اندر ہیں یہ دکھنے میں بڑی کمال لگ رہی ہیں لیکن اس کو چیک کرتے ہیں بکول زین کے بہت کمال کی ہیں ایسے ہی ہے یار تیرا منہ بڑا ہے میں کیا کروں اس میں یہ بتاؤ مجھے یہ جو ہے نا یہ شرطیاں ہے میٹھے شرطیاں میٹھے میٹھے نہیں یہ ایسی چیز ہے کہ بھائی آپ لوگ کھاؤ گے نا دعائیں دو گے مجھے نماز کے بعد تو جی یہ مچھلی بھی ہے ہمارے پاس اور یہ جوید اچھا سرسوں کے تیل میں کر رہے ہیں ٹھیک ہو گیا اچھا جی یہ ہمارے پاس ریبز ہیں یار اسے کھول کے دکھاتے ہو ایک دفعہ صحیح ہو گیا ٹھیک ہے بہترین ماشاء اللہ یہ ہے جی ہمارے پاس گرل فش اچھا یہ رہو ہے یہ اسمان میں کالا رہو جی سر کالا رہو یہ کالا رہو نہیں یہ ریبز ہیں اچھا ریبز وہ کالا رہو کدھر گیا کالا رہو بھاگ گیا بھاگ گیا کالا رہو اور سفید رہو میں فرق کیا ہوتا ہے سر یہ رنگ کا فرق ہے بات اچھا لاسٹ ٹائم جب میں آیا تھا تو یہاں سے آپ سے گپ شپ نہیں ہو سکی تھی زیادہ مجھے صرف اتنا بتا دیں کہ یہ ریسٹورینٹ آپ کا کتنا پرانا ہے سر جی اس کو تقریباً سوا سال ہو گیا تقریباً 15 مہینے ہو گئے ٹھیک ہو گیا تو یہ آپ کے پاس ویسے کیا کیا ہوتا ہے لاسٹ ٹائم جب میں آیا تھا
तो मैंने यहाँ से आपके शिनवारी कढ़ाई खाई थी, रिब्स खाई थी और एक आधी चीज़ पटा टिक्का खाया था। तो अभी आपने जो नई रेंज स्टार्ट की है, ये पहले क्यों नहीं थी और अब क्यों है? सर जी, नई रेंज इसलिए पहले स्टार्ट नहीं की क्योंकि हम इसमें स्पेशलिटी नहीं हासिल की थी। अब अच्छा। हमने सारे कारीगर हर चीज़ इसमें कर ली है, ठीक है, तो अब ये नई चीज़ें हम स्टार्ट कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला आपको इसमें भी बहुत मज़ा आएगा। ठीक हो गया, सही है। तो आपकी टाइमिंग वगैरह क्या है अब? सर अब हम 12 बजे खुल जाएंगे दोपहर में। खुलना आपकी मेहरबानी, रेस्टोरेंट खोल, यानी रेस्टोरेंट हम 12 बजे खोल देंगे और रात 2 बजे तक। रात 2 बजे तक रोज़। दोपहर में और रात में मेन्यू में फ़र्क होगा? नहीं, दोनों मेन्यू सेम होगा। ये जानिए जो रात को मिलेगा वो दोपहर में भी मिल सकता है। दोपहर में भी रहेगा। किसी को बारबेक्यू खाना है जोहर टाउन में मौजूद है या गुलबर्ग में भी मौजूद है और कराची शायद बारबेक्यू खाना चाह रहा है तो वो जोहर टाउन में लैम्प हाउस पे आके खा सकता है। हाँ जी, वो दोपहर में भी आ सकता है और रात में तो है ही है। रात में तो है ही, ठीक है, सही है। और इसके अलावा क्या क्या, बारबेक्यू के अलावा क्या स्टार्ट किया इसके अंदर? हमने जी बीफ बनू पुलाव स्टार्ट किया है, काबली पुलाव स्टार्ट किया है, बिरयानी स्टार्ट की है, ठीक हो गया, और साथ मछली और हरीसा। मछली और वो तो हर सर्दियों में होगा ना? हाँ जी, सर्दियों में, सर्दियों के बाद वो खत्म हो जाएगा। वो खत्म, वो सीजनल है। ठीक है, ठीक हो गया। अरे हमारे सामने जो है ना मेन्यू आ गया, हमने थोड़ा सा मंगवाया, सिर्फ बारबेक्यू भी मंगवाया, बाकी चीज़ें जो है ना आपने घबराना नहीं है, ठीक है? आप इतनी दूर से चल के मेरे पास आए हैं, वैसे तो माशाल्लाह ये भी अच्छा। नहीं नहीं, ये तो अभी, ये तो आपका हम शुरू में सिर्फ वो आपको क्या कहते हैं एडवर्टाइजर दे रहे हैं। बकरा पहना है, तुम पूरा बकरा सफर कर रहे हो? नहीं नहीं भाई, आपको ये रिब्स खिलाएंगे हम, ये बकरे की रिब्स है। वीडियो रिकॉर्ड हो, मैं क्या कंफर्म कर पूरा देना चाहिए? तुम कर लो, मैं चला जाना। शुरू ही यार। अच्छा यार, ये जो ना हम यहाँ पे इनका मैं बताया, इनका बारबेक्यू हमने ट्राई करना है और साथ में इनको भी मैं टेस्ट कराऊंगा इंशाल्लाह। पिज़्ज़ा कबाब है, ये चिकन कबाब है और ये लबनानी कबाब है, ठीक है, ये ट्राई करेंगे इंशाल्लाह। और साथ में जो ना हमारे पास ये बीफ बिहारी बोटी है और उसके बाद वापस ये सबसे स्पेशल चीज़ ये है। शुरुआत यहाँ से करेंगे क्योंकि ये बहुत कमाल की चीज़ है और जैसा मैंने सुना है इसके बारे में और जैसा इसका टेक्सचर है ना, इंशाल्लाह देख के भी आपको आइडिया हो जाएगा ये मटन रिब्स है। इधर से स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह, ट्राई भी कर लेते हैं। हाँ, मुझे बता दिया। लो जी, पहले इसे स्टार्ट करते हैं। कबाब शबाब तो आप खाते रहते होंगे, ये चीज़ आपको बहुत मुश्किल से मिलेगी। इसको मैं आपको खिलाता हूँ, ये आप पकड़े, ये तो आपका हो गया ना, अपने हाथ सलाद ही। अच्छा नहीं, मेरा क्या प्याज देना चाहिए? डॉक्टर भाई जो खुद कितने शौकीन है ना खाने के हमारे। इधर आए मेरा, ये देखें माशाल्लाह, इसमें ये इसकी जो फैट है उसकी जूसीनेस भी शामिल है। ये सबकी फैट की जूसीनेस शामिल है और फैट का को भी शामिल है यार। पहली बाइट में मान नरम सा तो है। शुक्रिया साकिब भाई, मैं अब इस दरमियान में कन्फ्यूज़ हो गया, पहले इधर खिलाऊँगा इधर खिलाऊँ? ले जाना, तुसी खा लो ना, मैं चुक लें, मैं तुम देखे मैं वेला करा ना पहले। कैमरे से पीछे वाले का भी ख्याल रखना जी। कैसा मुँह तो देखा खराब हुआ है लगता भाई, बटन नहीं खाते आप? बर्गर तो नहीं है? बर्गर तो नहीं है आप? ये बहुत मजे का है ये साकिब सर, आप खा यार देर जो मैं खा रहा। अच्छा ये सोच रहे थे आप? तो यार ये मटन रिब्स है और ये जो ना ये देखो, ये पूरी मतलब खोया खोया मुलायम है, खास तौर पे जो इसके अंदर फैट है ना उसका बहुत जूसी टेस्ट आ रहा है। बहुत अलग, इसको चेक कर लो इसका। ओए होए यार, अपना लोग उम्र की तरफ से नहीं मिला आप? नहीं नहीं ना, समझ रहे हो ऑडियंस, ऑडियंस को पता सलमान चौधरी क्या लाइक करता है यार। बहुत आला, मैं कह रहा हूँ आज का ब्लॉग इधर ही खत्म कर देते हैं। नहीं नहीं सर, अब ऐसे कर ही दिए, मेरा का कैमरा ऑफ हो गया। ये जो है ना ये थोड़ा सा यहाँ पीस लेंगे और चूंकि नीचे इसके जो है ना, इसके नीचे ना काबली पुलाव है, उसको लगाएंगे ऐसे पुलाव के साथ। ये आ गया,
ये दो, इसके ऊपर फेंकेंगे ऐसे लीमू। और बीज ही आ गए सारे। दिस इज द ऑप्टिमम बाइट ऑफ रिब प्लेटर। बिस्मिल्लाह। माजरत यार, माजरत। कोई बात नहीं, काले काले। अच्छा यार ये उमर आ गई। ओए मटन भी मैं जो लेना। आप चौधरी हैं? हां जी। ये ले आपके लिए। मैं लग जाए तड़े तिलों की लड़ाई। हम जट चौधरी हैं, ये राई चौधरी। फिर थैंक यू सर। साकिब सर ने फूल दिया मुझे, लेकिन राइयों की फॉर्म में दिया। इनके लिए फूल से कम नहीं है ये? और तो नहीं देख रहा सर, बाकी नेचुरल है। हां जी सर। तो सर है नहीं नहीं, 2 मिनट है ठीक है, ले जाएं सर। कबाब खाते हैं यार, कबाब भी बहुत मजे के इनके। अच्छा यार ये जरा डिफरेंट कबाब है इनके पास। ये वापस आ गई मलाई बोटी, पहले मलाई बोटी से ट्राई कर। मलाई बोटी का खोया हुआ साकिब भाई, जो हाथ से हम खा रहे हैं ना वो प्लेट या चम्मच से खाने का वो नहीं आ रहा ना मजा, इसलिए मेरे हाथ से खाए। मेरे हाथ धोए नहीं हुए इसलिए आपको फ्लेवर ज्यादा आ रहा है। देख लिया छोटी बोटी यार, ये मलाई बोटी यार, ये बिल्कुल स्टैंडर्ड है। ओए ओए यार स्टैंडर्ड के अलावा ना टेस्ट बड़ा, वो टेस्ट बड़ा कमाल का, मलाई का टेस्ट ना बड़ा रिच और कमाल टेस्ट है यार। यार ये 100% ना कराची स्टाइल बारबेक्यू है, और ये फ्लेवर बहुत कमाल है यार। मैं खा इसके ऊपर मैंने थोड़ा चीज़ लगाया हुआ। ये तो कबाब है ना, ये कौन सा पिज़्ज़ा कबाब लग रहा है? हाँ अच्छा पिज़्ज़ा कबाब ही है इसको हम। ऐसे ऐसे भी है जितना मर्जी दे दें। थैंक यू। मैंने एक साइड से किया की गल ले, खा लो यार मैं मना तो नहीं कर रहा। ये मजाक है? हाँ जी सर, खाई खाई जबरदस्त। ताकू भाई कुछ झूठियाँ तरीफा भी इतने हो रही है लग रही है आपको? ख्याल है टेस्ट ना जस्टिफाइड। ये चिकन कबाब आ गए, अब मैं खाता हूँ ठीक है। आप खुद ही खा रहे? जी जी खा लेते। ब्रेक योर सेल्फ एट होम सर, तुसी जरा ना डायरेक्शन उधर से चलाई। मैं उनके घर सिंपल चिकन कबाब ना, ये थोड़ा सा स्पाइसी है, थोड़ी सी हल्दी इसमें ज़्यादा है, मतलब चटखारेदार चटपटा कबाब है बहुत ज़्यादा। ऑप्टिमम बाइट है। ये हरी बोटी है, टाइप हरी बोटी इसमें लग रहे हैं। ये पेस्ट होता पूरा? हाँ जी हाँ। पहले कभी खाई आपने? नहीं ये फर्स्ट टाइम है। हरी बोटी टाइम ये मुंह में जाके घुल जाएगी पूरी। वाओ ये तो एक्टिंग तो नहीं कर रहे हैं? नहीं नहीं ये इस तरह गुली है जैसे वो पेस्ट होता है, कलेजी होती है ना जो बारबी क्यू की होती है। हाँ। वो जैसे गुल जाती है। हाँ इसका ये इसकी रेसिपी इस तरह की होती है यार। ये आला ये मटन के लेवल नहीं, उस लेवल की नहीं हो सकती यार। इसमें ना मटन तो बाहर भी निकल जाएगा। इसमें सबसे ज़्यादा जो तेज फ्लेवर आ रहा है, जो स्ट्राइकिंग फ्लेवर है, जो मुँह में जाकर लगा ठा करके, वो सरसों के तेल का। और वो सरसों का तेल इतना कमाल लग रहा है इसके ऊपर, मतलब मैंने और भी जगह से खाई है लेकिन इतना टच सरसों के तेल का टच है ना वो इसमें ज़्यादा नहीं मिला मुझे कहीं पर। ये बहुत अलग यार, बहुत कमाल की। और सरसों का तेल अगर ना होता ना तो शायद ही उस लेवल की ना होती जितना कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था। ये बहुत मसाला नेक्स्ट लेवल की भाई, बहुत अलग यार। कसूर में आपको जो मछली मिलती है ना वो फ्राइड फिश जो बड़ी फेमस है अंदरून में, उनके वो इस स्टाइल में मिलती है, छोटे छोटे पीसेज होते हैं उसके, और वो तवे में फ्राई होती है, डीप फ्राई नहीं होती, शैलो फ्राइड होती है। तो उसका फ्लेवर भी थोड़ा सा डिफरेंट होता है, कि इसके कट्स भी वैसे लगे हुए हैं, इसका स्टाइल भी इनका फ्राई करने का वही स्टाइल है। आपको ये यहाँ पे मिल जाएगी, और साथ में ग्रिल फिश भी अवेलेबल है, अगर ग्रिल खाना चाहें तो ग्रिल भी मिल जाएगी। और उसके बाद ये हरीसा है, एक मटन में है, एक बीफ में है। पहले मछली खा लें, फ्राइड मटन। अच्छा मटन देखे टूट रहा बंदा यार, आप पहले ना मछली खाएँ। हाँ ये आप पहले खाएँ, पहले आप ये लें, आप ले लें। सर मेरे तो डिशां दूर क्यों हो जाती हैं? पता नहीं मैंने समझ नहीं आ रही, उधर सर्व आपकी तरफ होती है तो उठा के मुझे उधर करनी पड़ती है फिर। लो जी वो जो इसको कहते हैं ना तुरी बनी हुई ये चीज़, इंग्लिश में इसको बोलते हैं फ्लेकी। कांटा भी है यार, आप खा लें, कांटा निकल आएगा। कांटा खाने के लिए, कांटा ख़त्म करने के लिए आपने केला खा लेना पड़ता है। सही सही बता रहा, सही बता रहा हूँ, मजाक नहीं करा। कांटा गले में फंस जाए तो ऊपर से केला खाएंगे तो कांटे, मछली का जो कांटा होता है ना वो केले में भुर जाता है,
अगर आपके गले में कांटा फंस गया तो आप केला खा लें, या अगर आपका मछली खाने के बाद पेट खराब हो जाता ना तो भी आप मछली खाने के बाद ऊपर से केले खा लें तो मछली का जो गर्मी होती है ना उसको खत्म कर देता है। ये बड़े वैल्यूएबल टोटके हैं साकिब साहब के। हाँ, मछली ट्राई करते हैं पहले, फ्राइड फिश। इसमें एक अरोमा जो आ रहा है ना वो सरसों के तेल, सरसों के तेल। हाँ, वो अच्छा, मैंने खाया नहीं, मैं पहले ही बोल दिया, कागज चेक तो कर लूँगा। मोस्ट फेवरेट है यार, इसको मसाला बड़ा कमाल का लगा हुआ और इसका फ्लेवर वाकई बहुत कमाल का। सरसों के तेल का ज़्यादा जो, हाँ, सरसों के तेल का फ्लेवर इसमें ज़्यादा अच्छा अच्छा फ्लेवर आ रहा है। लो जी केला मंगा लो मेरे वास्ते, कंडा कंडा अंदर चला गया। ये वैसे आपसे पहली दफा हमने सुना केले वाला। यार आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो पहली बार सुनने को मिल रही होंगी, अभी आपकी जिंदगी शुरू हुई है माशाल्लाह। हाँ बिल्कुल, यार बहुत आ रहा है, खानी है, खा लो यार। ग्रिल फिश भी हमने सरसों में फ्राई की है, सही कह रहे हैं आप, पहुंच ली है ना। हाँ जी, अच्छा खेल रहे हैं, अच्छा खेल रहे हैं, पहली बॉल पे आउट हो गए। लो जी ये ग्रिल फिश है, कुछ लोगों को फ्राइड से मसला होता है, फ्राइड नहीं खाना चाह रहे। वैसे फ्राइड मछली जो है ना सरसों के तेल में अगर हो तो वो भी हेल्दी होती है, लेने ज़्यादा अच्छी लग रही है आपको। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है अंदर से, कहीं ना कहीं से बर्गर है, बर्गर नहीं है इसका ना, यहाँ पे हाथ नहीं पूरा डल रहा है। वो ये वाकई बड़े मजे, कुछ मेरे नहीं, आप ये सही कह रहे हैं, ये ज्यादा मजे की लग रही मुझे। यार दोनों का अपने अपना फ्लेवर है मेरे साथ ना, जो सर हमने देखा है जो ये होती है ना, इसको किया होता है कोयलों पे तो ये हार्ड हो जाती है। हाँ लेकिन ये मुनासिब है ज़्यादा। हाँ, और ये खुश्क नहीं हुई, पूरी भी बनी हुई है, अपना अपना फ्लेवर है दोनों का। मुझे ज़्यादा तौर पे ना वैसे मछली है ना फ्राइड फिश ज़्यादा पसंद है, क्योंकि एक तो वो मस्टर्ड ऑयल में मिलती है, दूसरी बात यह कि वो फ्राई हुई होती है, इस बात की कोई लॉजिक नहीं है लेकिन मुझे पसंद है। अगर मुझे कहता है ये जो आपने हरीसा बनाया हुआ है ये आपके घर में बनता है? ये बिल्कुल घर में बनता है। अच्छा, ये आप, अच्छा आप कैसे, आप मुझे खाने पीने के शौकीन लगते हैं काफ़ी। असल में मैं जब बिल्कुल छोटा सा था तो मेरे वालिद साहब मुझे देते थे 3 रुपए। अच्छा, कि जाओ भाई वो अमृतसर गया वो गंदे इंजन के पीछे उस्ताद कश्मीरी। अच्छा, उससे मैं लेके आया करता था हरीसा। अच्छा, साइकिल पे जाता था। अच्छा, तो 3 रुपए का हरीसा लाता था। तब ये बात है तकरीबन मेरे हिसाब से कम 60 साल पुरानी बात। अच्छा, 60 साल फिर उसी के पास जाता रहा देखता रहा तो वो फिर हमने घर में शुरू कर। ये बाबा आलम की बात तो नहीं कर रहे बाबा, अंबरसर उस्ताद अब्दुर रहमान कश्मीरी। अच्छा अच्छा, काफ़ी पुरानी बात है, मतलब अंबरसर ही। ठीक हो गया, तो अब वही आप तकरीबन वही जायका, उसी से वो रेसिपी ना वही हम यूज़ कर रहे हैं हम। सही है, चेक करो सिर्फ इसको, सिर्फ ये देखेंगे, ये सिर्फ चेक करने के पैसे भाई। ये पता क्या है, देसी घी है। ये देसी घी है, वाह माशाल्लाह, ये सारा देसी घी है। इसकी शक्ल से ये लग रहा है कि ये मटन वाला है। ये जो है ओए, ये मेरा ख्याल बीफ में है। मटन कौन सा, बीफ कौन सा? हाँ, यार ये मटन है और ये बीफ है। मैं आपको सर्व कर देता हूँ साथ में जो है ना, वापस यहाँ पे है कलवंजी वाला नान रोगनी और ये सिंपल प्लेन रोगनी नान। कलर बहुत अच्छा है, हमने स्पेशल पेंटर बुलाया इसके लिए, ऊपर ऐसे जैसे ना उसको बटर लगा के उसको रेड किया हुआ। अरे आप इग्नोर हो रहे हैं दाएं तरफ बैठ के, पता नहीं क्यों इग्नोर हो रहे हैं यार। सर थोड़ा उधरला पासा भारा, ये भारा तो सज्जा भी है वैसे। ये नान के साथ मैं सिर्फ इसलिए खा रहा हूँ कि लोग खाते हैं नान के, लेकिन हम चम्मच के साथ ही खाए देते हैं। बिस्मिल्लाह, बहुत गर्म लग रहा है। हम दो तीन लोग ताको भाई। वैसे ये हरीसे के में और हलीम जलीम में फ़र्क क्या है? वो यार जो हरीसा होता ना उसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो दो चीज़ें होती हैं, एक गंदम और एक गोश्त पास। ठीक है, कुछ लोग इसमें दलिया भी डाल देते हैं, लेकिन जो मेन इंग्रेडिएंट है ना वही है। वो जो कि जो आप ये देखो, ये आपको रेशन नज़र आ रहे हैं, ये रेशन नज़र आ रहे हैं, ये मटन बीफ जो होता है ना ये वो घुला हुआ था सारा, ये गोश्त के रेशे हैं। ये रोई नहीं पाई हुई, हमने देखा है कि इसमें गोश्त को डाल के गोटा लगाते हैं। हाँ, गोटा लगाते रहते हैं, ये गोटा डालते हैं। हाँ, गोश्त साबुत होता है पूरा। ठीक है, वो डाल के उसको गोटा लगाते रहते हैं।
तो ये वजह हलीम जो है ना, हलीम एक्चुअली उसको दलीम भी इसलिए कहते हैं क्योंकि ना वो दालों का मिक्सर होता है, उस इसमें गंदम होती है और गोश्त होता है। और वाकई देसी की डिस्कशन सुन रहा है ना यार, ऐसा बहुत अलग यार, मैं दिल कर रहा हूँ चम्मच से खा लूँ लेकिन एक बाइट और ले लूँ। यार ये मटन है, ये बीफ में है, मटन वाला ज़्यादा मज़ेदार है। मुझे हरीसा जो है ना, वैसे आपको बताऊँ हरीसा होता है मटन का ही है वो, वैसे मुझे फ़र्क कोई नहीं लगा दोनों का एक ही टेस्ट। नहीं थोड़ा सा तो है, थोड़ा सा होगा, थोड़ा सा फ़र्क है ये थोड़ा सा, इसका फ्लेवर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, वो ज़रा माइल्ड है। जो बीफ होता है ना, बीफ का फ्लेवर थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है, मटन जो है ना वो माइल्ड होता है। कभी मटन अगर आप कभी मटन को मैरिनेट करें ना, उसके ऊपर जितना भी मसाला लगाएंगे ना वो ऊपर ऊपर रहता है, जो अंदर से बोटी निकलती है ना वो मटन का अपना फ्लेवर ही होता है। बीफ थोड़ा एब्जॉर्ब कर लेता है फ्लेवर को ना, मटन कम एब्जॉर्ब करता है, तो मटन का फ्लेवर इसलिए रहता है। हाँ, बकरे की अपनी मर्जी है, वो गाय की अपनी मर्जी है। हाँ जी सर, कुछ कहते हैं हाँ खा लो जी बकरे वाला पाए नाल बड़े तो यह आखिरी बकरा है इस बार, फिर दुबई हूँ यार। दोनों अच्छे हैं लेकिन मुझे ज़ाती तौर पर पसंद आया ना दोनों हरीसे कमाल के। मतलब आपको अगर आप फैमिली इन्वायरमेंट में बैठ के अच्छा हरीसा खाना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से खा सकते हैं, और साथ में मको बाकी चीज़ें तो मिलती ही मिलती हैं। ये जरा ओपन एयर में बैठ के खाना खाने का मज़ा ज़्यादा आएगा जी। और एक बात बताएं कि ये जो हम आपको देख रहे हैं 4 साल से तकरीबन, आप रोज़ तरह तरह के खाने खा रहे हैं, माशाल्लाह आपके मेदे का राज क्या है? हाँ जी, डाइजेशन का क्या राज है? या कुछ टॉनिक लेते हैं साथ में मेदे का? मैं डिन टॉनिक लेता हूँ बस, और कोई टॉनिक यार बस। वो कहते हैं ना खाने के औकात में अपने औकात में रहे, थोड़ा सा मुनासिब खाना चाहिए। थोड़े से ट्रिप्स एंड ट्रिक्स बता देना उम्र को, ये दरअसल ओवर ईट हो जाता बहुत ज़्यादा, नज़र भी आ रहा है थोड़ा सा, मैदा कमज़ोर भी होता है किसी का, इसलिए आपसे पूछा कि नहीं आउट तो ये मैदा है तियातन कह रहा। और क्या होता जब बंदा भी कमज़ोर होता है यार। आप कम खाएं मुनासिब खाएं, और जब आपने ब्लॉग बनाना है तभी खाएं। बदप्रेजी जो है ना वो आपने करनी चीट डे पे, ब्लॉग आपने बनाना है चीट डे पे, और डिफरेंट जगहों से खाएं, और जिम भी जाएं लाजमी जाएं, और डिफरेंट डिफरेंट जगहों से खाएं। हाँ, एक जगह से खा के पेट ना खराब कर लें, और कोशिश करें साथ वालों के पल्ले से खाएं, ये सबसे अच्छा है, उससे बंदा मोटा नहीं होता क्योंकि रोज़ तो मिल नहीं करें किसी के पल्ले से, अपने पल्ले से बंदा रोज़ खा सकता है ना। आप दुम्बा खा लें या हरीसे ही ख़त्म करना है? तुम पहले मटन खाओ, थोड़ा और भी कुछ चीज़ें। हाँ नहीं, अभी आखिरी चीज़ रह गई असल, जो चीज़ यहाँ की जो जिसके लिए आपको यहाँ पे ले गया था वो है जी इनकी दुम्बा शिनवारी कढ़ाई। हाँ, वो फाइनल चीज़ होगी इंशाल्लाह, अगर आपको इतराज़ ना हो तो। जी सर इतराज़ तो नहीं है, बस अगर आप अगर आपको इतराज़ है तो कोई मसला नहीं, वो आपका मसला है। नहीं जल्दी हो सकता है? हाँ जल्दी हो सकता है, अब दुम्बा ट्राई कर। यार आगे होगा जरा खुशबू, इसकी जरा आगे हो खुशबू सूंगे, आगे को सूंगे जरा खुशबू सूंगे आगे होगा। नान दी आ रही है, नज़र आ रही है बोनी, बड़ी कस के लगाई, ये टमाटरों का फ्लेवर है भाई जान। ये आप मेरे मेहमान हैं सर, इसके ऊपर लिखा नहीं ABC वनस्पति मोबीन। यार हम शशके करने की आदत नहीं है। नहीं सर, खाना खाएं, खाना खाएं, फाइनल ला लो नान के, मैं तोड़ के दे। नान तू बगैर ही मैं करना चाह रहा हूं, असल टेस्ट वही होता है। नहीं खाई हुई है और मुझे पता है कि मैं ना कुछ और चीज़ टेस्ट करना चाह रहा हूँ, इसका मुझे पता है ये आपके लिए ही है। नहीं हाँ जी चले, आप यार खा लेना, मेहमान है आप हमारे ABC वनस्पति की तरफ से, मैं लॉन्च कराऊंगा चला थोड़े दिन। लो जी सर तुसी मेरे नाल शेयर, मैं कर लैंदा ना, तुसी शुरू करो पहले। माशाल्लाह, फिर पूछते हैं डाइटिंग कैसे करते हैं आप? हां मैं सर, फिर ये पूछते हैं, फिर ये मुझसे पूछते हैं कि आप अपना पेट कैसे कंट्रोल करते हैं? डाइजेशन का राज क्या है? ये ले जी तोड़े यहां से, थोड़ा ज्यादा तोड़े, अब दोबारा नहीं आना वापस, इन्हें एक और ही तोड़ लो बस, बाकी ये खा जाएंगे क्योंकि दुबे को शौकीन है ये। नहीं सर वो मसाला तो लेके आता हूँ, आपसे बोटी लेता हूँ। चले ठीक है सर, मैं ये सलमान मेरे मुंह सर पूरी गरम बहुत
पता नहीं शायद उन्होंने चूल्हे पे बनाई है महल इसलिए। हाँ अच्छा सर कुछ बताना है तो आप बता दें, हम जरा मसरूफ हैं। ये जब खाना आता है मसरूफ कैसा लगा आपको? कैसा दिया सर? बहुत आना। ये मेरा घर एंड में जो मास्टर स्टॉक होता है ना, ये वही रखा था आपके लिए। और ये आपने मुझे पहले आपकी तरफ से मेरी तरफ नहीं आनी, इधर से ये आप सर नहीं नहीं आप खाओ मैं नहीं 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 रुक देखो रुक रुक चेंज नहीं करो नहीं एक चलो ठीक है ऐसे खाओ ये थी चल गई है लवरी बर्थ की हाथ क्या कैसी लगी आपको? बहुत आला मजेदार इसमें वेरी मजेदार। मेरा ख्याल है इसमें शिमला मिर्च भी है। नहीं शिमला मिर्च नहीं है, ये हरी मिर्च है मोटी वाली है। मुझे लग रही है नहीं नहीं सर वो शिमला मिर्च पड़ गई शिमला नहीं है हरी मिर्च है मोटी वाली हरी मिर्च है। बराबर इसमें रोमा आ रहा है थोड़ा। हां वो आएगा ना वो फ्लेवर इसका इसी से ऐड होता है ना। इसमें चार चीजें डलती है चक्की टमाटर हरी मिर्च लहसुन अदरक। मेरे पांच हो गई हैं। पांच हो गई मैं चार ही नहीं है तू को पांच कर ले। लहसुन अदरक इकट्ठा ही होता है उसका पेस्ट होता है कटा। अरे नमक भी नहीं पाया मैं। नहीं नहीं आप खाएं बस खा। मैं असल में ना इनकी एक नई चीज़ आई है वो मैं ट्राई करना चाह रहा हूँ। इन्होंने अच्छा तुम उधर आ गए हो यार यार ये ना इन्होंने इन्होंने बीफ पुलाव भी स्टार्ट किया। ये क्या है? खड़े मसाले। खड़े मसाले सही। ये खड़े मसाले वाला बनू बीफ पुलाव है तो ये इनका जो है ना बीफ पुलाव फुल यखनी वाला ये जूसी लग रहा देखने में। ये बीफ पुलाव बनू बीफ पुलाव जैसे वेट है बिल्कुल। हाँ यार ये टेस्टी खाना था। मजे का लग रहा है आला बहुत आला मसालेदार है। ये ऐसे ही होता है ये जो है ना आम पुलाव से थोड़ा हटके होता है जो बीफ ये बनू बीफ पुलाव है ना। आम पुलाव जो यखनी पुलाव होता है ना उसमें आपको फ्लेवर आता है चावलों के अंदर मसाले कम होते हैं मिर्चें कम होती हैं। ये थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि इसमें आपको मसाले भी मिलेंगे इसमें आपको हल्की सी मिर्चें भी मिलेंगी और जो पुलाव वाली फील है ना वो कम है मसाले वाले चावल आपको फील ज़्यादा आएगी। काबली पुलाव है। काबली पुलाव ये है इसमें वो होते हैं ये। हाँ ये आपको ये चक्कर है ये जरा फीका होता है ये जो है ना इसमें आपको फ्लेवर आएगा यखनी का गोश्त का। ये यहाँ चल के रहा ये मोहब्बत है मजेदार यार चैनल के में मजेदार की मोहब्बत है इसलिए ये आप हमारी मोहब्बत। मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। नहीं नहीं बैठे सर बैठे सर चलो ठीक कहते हैं तो बैठे था वैसे मैं जा रहा था मुझे ये बिरयानी और इसका वीडियो इंशाल्लाह एंड करते हैं यहाँ पर। ये आलू वाली बिरयानी है खान साहब की फेवरेट। वो बिरयानी होती है आलू वाली यार सबसे अच्छा यही है जिसमें बोटियाँ नजर आ रही तीनों का बिरयानी है ना। ये बिरयानी ये आप इसको कह सकते हैं थोड़ी बहुत ज़्यादा क्रांची स्टाइल बिरयानी है ज़्यादा नहीं स्पाइसी नहीं है ज़्यादा। अच्छा आपको लग रही है मैं मिर्च तेज़ खा लेता हूँ तो मुझे कम मिर्चें लग रही हैं हो सकता है स्पाइसी हो ये और साथ में जो है ना इसका फ्लेवर चावल के दाने के अंदर एक एक दाने के अंदर फ्लेवर आ रहा है जो अच्छी चीज़ है इसकी। बाकी ये जो काबली पुलाव है इसका चूँकि फ्लेवर होता ही हल्का है माइल्ड फ्लेवर होता है तो ये ऑलरेडी उस तरह से ही है और जो बीफ पुलाव बनू बीफ पुलाव वो भी चूँकि मसालेदार होता है तो इसका फ्लेवर भी मसाले वाला ही है। इनकी ओवरऑल सारी चीज़ें अच्छी हैं। कौन सी चीज़ ज़्यादा अच्छी नहीं थी वैसे आप कह सकते हैं थोड़ी ये मुझे अंडर रेटिंग ये अंडर रेट लगी आपको ठीक हो गया मुझे ठीक लगी सारी मुझे थोड़ा थोड़ा सा जुटता ना सस्ता इसका गोश्त अच्छा थोड़ा स्टैंडर्ड नहीं है ठीक हो गया ठीक हो गया हो जाता सर ऐड डिलीट कर दियो ये सबसे अच्छी चीज़ थी सर साकिब भाई को भी बहुत अच्छी लगी है। अच्छा तभी मैं कहूँ नीचे कमेंट्स आते हैं नीचे कमेंट्स आते हैं आपने जितनी भी जगह बताई है सारी फारग है और कुछ कमेंट्स आते हैं यार आपकी बताइए हर जगह बहुत कमाल की होती है वो ये मसला होता है बेसिकली आज टेस्ट बड़े डिफरेंट होते हैं हर किसी के। हम बेसिकली आज आपके टेस्ट बड़े चेक करने अच्छा बहरहाल यार इधर का ये है कि अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो आपको कोई मना नहीं करेगा
ठीक है। अच्छा इनका जो चैनल है ना उसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, चैनल का नाम है मज़ेदार यार, ठीक हो गया, और उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ पे जाके आप उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन पे क्लिक कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, और जैसे ही आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिले वीडियो को फौरन देख लिया करें, इससे अगले को भी मोटिवेशन मिलती है कि वीडियो के व्यूज़ ज़्यादा हो रहे हैं और जो काम लोग अच्छा कर रहे हैं उनको भी मोटिवेशन मिलती है इस चीज़ की। इनका काम माशाल्लाह बहुत अच्छा है, जिस तरह ये टेस्ट कर रहे हैं चीज़ों को और जिस तरह से इन्होंने मेरे साथ बैठ के खाया है और जैसे ये कैमरे में बात कर रहे हैं सब कुछ है मतलब अच्छा है। आप मुझसे एक चीज़ पूछना चाह रहे थे मोटिवेशन के बारे में। जी बिल्कुल, हम आपसे पूछना चाह रहे हैं कि न्यू जो बॉयज़ हैं ब्लॉगिंग की फील्ड में आना चाह रहे हैं, फूड ब्लॉगिंग में खास तौर पे, आप उनके लिए कोई मोटिवेशनल कुछ चीज़ें बताएं हमें ताकि उनको भी फूड ब्लॉगिंग और जो ब्लॉगर्स बनना चाहिए यूट्यूब बेसिकली जो जॉइन करना। आपको देखा, आपने भी शुरू में अपना बताया था व्लॉग, पहला आपने डाला था फियर के बारे में, आपने वो मैंने इसीलिए रखा है वो चैनल पर इसीलिए रखा हुआ है ताकि लोगों को पता लगे भाई मैंने स्टार्ट कैसे किया था और शुरू में क्या क्या प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती हैं। यार नए जितने भी यूट्यूबर्स हैं जो भी कंटेंट क्रिएटर्स हैं ना उनके लिए मेरी जो सबसे बड़ी सबसे पहली एडवाइस ये होती है ना वो ये होती है कि आप जो भी काम करें ना उसको हलाल रखें, ठीक है, मशवरा होता है ये मशवरा है, ठीक है, ये ज़ाती मशवरा है। हलाल से मुराद ये कि आप कॉन्टेंट के अंदर ना, मैं अपनी आपको बता रहा हूँ कि मेरे वीडियो के अंदर ना म्यूज़िक होता है ना फीमेल आती हैं बगैर पढ़ने के कोई काम नहीं होता। दूसरी बात ये होती है कि आपने जो भी काम करा ना उसको आप डेडिकेशन के साथ काम करेंगे। कुछ लोग क्या करते हैं शुरू में 10 लगाते हैं वीडियोस, 15 लगाते हैं वीडियोस, 30 लगाते हैं वीडियोस, फिर ठंडे हो जाते हैं, ठीक है। मेरे चैनल के ऊपर जो 1000 सब्सक्राइबर हुए थे ना वो 1.5 साल बाद पूरे हुए थे। बहुत अच्छा, 1.5 साल के बाद 1000 सब्सक्राइबर हुए थे और 1.5-2 साल के बाद जाके चैनल मोनेटाइज हुआ था, ठीक है। क्या मोटिवेशन रही होगी साकिब भाई की कि उन्होंने 1.5 साल सिर्फ 1000 सब्सक्राइबर, हाँ 1000 सब्सक्राइबर। मैं अपनी मर्जी से काम करता था, जब दिल करता था मैं काम कर लेता था। अब कंसिस्टेंसी जो है ना ये बड़ी ज़रूरी है, असल में कंसिस्टेंसी। आपने जब भी यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करनी है आपने उसके एक डेट दिन डिसाइड करना है, वीक में से एक दिन डिसाइड करना है और फिर आपने उसका एक टाइम डिसाइड करना है कि इस दिन इस टाइम पर वीडियो लगनी चाहिए, उसके बाद जाकर जो है वो वीडियो पब्लिक हो जाएगी और फिर लोग उसको देखना शुरू कर देंगे। फैमिली को हमारी रिक्वेस्ट करते हैं मज़ेदार यार को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी भी हौसला अफजाई हो। तीसरी दफ़ा मैं आपको कह रहा हूँ भाई को सब्सक्राइब कर लो, पावे मेरा चैनल छोड़ दो ये तो चले जाओ, ठीक है। थैंक यू सर, नहीं छोड़ा नहीं मेरा चैनल, बड़ी मुश्किल से मिलते हैं यार। दूसरी बात ये थी कि सब्सक्राइबर्स के पीछे भागना नहीं चाहिए, ये बात मैं आपको बता दूँ ना आप शाउट आउट के पीछे भागें ना आप सब्सक्राइबर्स के पीछे भागें, आपने भागना है क्वालिटी ऑफ कॉन्टेंट के पीछे। कॉन्टेंट के अंदर क्वान्टिटी भी ज़रूरी है लेकिन क्वालिटी भी ज़रूरी है। जितनी क्वालिटी लेके आएंगे उतना काम आपका पॉलिश होता जाएगा। और एक और चीज़ ये कि आपने हर वीडियो को चेक करना है, क्वालिटी से मुराद ये है कि आपने हर वीडियो को, हाँ हर वीडियो को देखना है, आपकी जो अगले आने वाली वीडियो है ना आपने वीडियो पब्लिश करने के बाद होता क्या लोग देखते हैं, खुद नहीं देखते अपनी वीडियो यार चली गई हूँ अब देखी तो ये मैं ही एडिट की थी ना चली गई। जब आप उसको थोड़ी देर बाद देखोगे ना 2 दिन बाद दोबारा देखो उसको तो आपको नजर आएगा यार इसमें ये चीज़ भी कम है ये भी। हर फ्लॉ को एक एक फ्लॉ पकड़ते जाए और अगली वीडियो में उसको कवर करते जाए। अच्छा बस फिर आप जिंदगी आपको सिखाएगी खुद ही फिर हाँ। मेरे को भी पूछ दे पे हो कल को हम इससे बेहतर शिनवारी कराएंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चलो जी वीडियो यहीं पे खत्म करते हैं, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात करेंगे अगली वीडियो के अंदर, तब तक के लिए मजेदार हो गया चलो तब तक के लिए अच्छा अच्छा मैनू एंडिंग नहीं करा तो मेरी अच्छा ओके यार आपसे चला मुलाकात करें अगली वीडियो के अंदर। दिस इज माय इंस्टाग्राम, डोंट फॉरगेट टू फॉलो मी इंस्टाग्राम। आपसे गपशप होती है मुलाकात होती है लाइव जाता हूँ इंस्टाग्राम के ऊपर और बहुत सारी गपशप होती है इंस्टाग्राम के ऊपर और इस तरह के लोग दोस्त भी मिलते हैं इंस्टाग्राम के ऊपर। आपसे मुलाकात करें इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।